आज मैं आपके लिए कच्चे आलू से बनने वाले टेस्टी स्नैक की रेसिपी लेकर आई। मैंने आलूओं को ग्रेट कर लिया, निचोड़ लिया, उसके बाद चावल का आटा डाल दिया, नमक मिर्च धनिया पाउडर कसूरी मेथी अमचूर पाउडर डाल दिया, हरा धनिया डाल दिया, इसके बाद बेसन डाल दिया थोड़ा सा। इसके कटलेट बना लिए, कोई भी शेप आप दे सकते हो, इसको बहुत ईजीली बन जाते हैं। एयर फ्रायर में फ्राई कर लिया इनको, ऑयल भी बिल्कुल भी यूज़ नहीं होगा और बहुत टेस्टी क्रिस्पी स्नैक हमारे रेडी हो जाएंगे। ये देखिए ऐसे करके। और मैं दूसरी तरह जैसे टिक्की चाट होती है वैसे बना के दिखा रही हूँ। उसके ऊपर कर्ड डाल दी, हरा धनिया की चटनी डाल दी, इमली की चटनी डाल दी। ऐसे भी बहुत टेस्टी लगेगा, ये चाट भी बन जाएगी और स्नैक भी बन जाएंगे। 2 रेसिपीज़ हो जाएंगी ये हमारी।